सबकी लाइफ में एक स्पेशल समवन होता है और मेरी लाइफ का वीआईपी मेरी कैट। मतलब मेरा सारा दिन इसी का स्केड्यूल फॉलो करता है, खेलना, सोना और खाना। बस एक ही प्रॉब्लम है, मैडम फूड क्रिटिक बनी हुई है। हर दूसरा कैट फूड स्निफ करके साइड पे कर दिया, बट अब बिस्किट के कैट फूड के आगे तो मैडम ने भी हार मान ली। इसमें है रियल फिश और चिकन के इंग्रेडिएंट्स जो इसे बनाए इसके लिए टेस्टी स्नैक। इसमें है ओमेगा 3 फॉर शाइनी कोट और प्रोबायोटिक्स फॉर गुड डाइजेशन। ये सिर्फ एनिमल्स के टेस्ट का ही नहीं, उनका खुद का भी ख्याल रखते हैं। तभी तो 20% सेल्स ये एनिमल शेल्टर्स को डोनेट करते हैं। बस अब मुझे इसकी खाने की बिल्कुल भी टेंशन नहीं होती। सो ऑल कैट पेरेंट्स जस्ट गो टू देयर वेबसाइट एंड ऑर्डर नाउ एंड मेक your cat tummy a happy one.